So the Madhavi Devi, she was not Shikhi Maiti. So Shikhi Maiti was not considering Mahaprabhu as a Jagannath or Krishna himself. He was thinking he may be an extraordinary personality, but he is not Lord. But one day in her dream, he saw that Mahaprabhu is crying and doing lots of kirtan in separation of Krishna Prem, Krishna. So when she slept at night, she had some dream. Shikimaiti was servant of Jagannath in temple. So one day when he was sleeping in night, so he saw a dream. In that dream he saw that Mahaprabhu, actually Mahaprabhu is crying. Not Mahaprabhu, Jagannath himself is also crying. Mahaprabhu is going and entering in the figure of Jagannath and coming out. Been going and coming out. Mahaprabhu showed him that I am not different than Jagannath. So after this pastime, Shikimaiti came to know that Mahaprabhu is not an ordinary personality, he is himself Jagannath. So Shikimaiti, this is the place of Shikimaiti. Говорить речь непрерывное место, в которое мы пришли, называется дом Шакьямутити и Мадхави Деви. И это два очень близких сокровенных спутника Махапрабху. Они вместе с Рай Раманандом и Сварупой Дамодарой помогали поддерживать настроение Махапрабху, которое он испытывал в Гамбире. So this place is called Rai Ramananda, but here Madhav Devi Shukla here, and Shikhi Maiti Shukla here. There are 2.5 Это Гурдев говорит, что это место необычное. Раньше его назвали Вайкунтхапур. И действительно, когда Господь приходит сюда, то Он приходит, это место становится трансцендентным, оно превращается в хаму. И поэтому Гурдев говорит, не думайте, что это обычное место. Здесь все животные, все птицы, растения имеют трансцендентную форму. И полубоги, они видят все живые существа здесь в четырехрукой форме. И это место действительно является как бы проявлением духовного мира или Вайкунтхапуром. Также Гурдев рассказывал историю про Шакьямутити, который долго вначале не мог поверить, что Махапрабху это сам Господь. И однажды во сне Махапрабху пришел к нему и увидел, что Махапрабху плакал. И он увидел во сне также, что Господь Джаганнат плачет. И затем Махапрабху он вошел в Джаганнат. Таким образом, этот сон он очень сильно увеличил веру Шакьямутити. И он стал как бы очень сильно преданным Махапрабху. И потом помогал ему, молила в Гамбире. Поэтому это место очень значимо. Сейчас мы отправимся в дом, место рождения Рай Рамананды. И получим даршан там. Божество называют Гопинат. Также это место, поэтому называют Гопинат Пур, потому что божество Гопинат. Радха Гопинат ки. Три километра отсюда, здесь Гурудев родился, в деревне. А почему ты не с половиной? 3.5 associates. Only one is lady, that is Madhi, so consider that half. Hello? Ye hamare Guruji ka janmadin hai. वो जाएगा उधर है वो ईश्वर प्रभु कुटे वो उठे कितने
राजी होकर के बैराग्य होकर के क्योंकि इसको काम किया इसलिए महाप्रभु तत्व था शक्ति लेकिन महाप्रभु बाद में भविष्य में ऐसे कुछ लोग आएंगे गड़बड़ी काम करेंगे उनको सावधान करने के लिए हरे कृष्णा देखो इधर सुना हिंदी भाषी है कि नहीं कहा है कोई हिंदी इधर ले देखो उनको वो जो व्यवहार करते थे तलवार ये थे उस समय गवर्नर थे जो तलवार व्यवहार करते थे देखो तलवार है और जो ताल करते थे वो जो नाटक लिखे थे ना ललित माधव विदग्ध माधव जो नाटक लिखे थे पहले हरे कृष्णा चलो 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 कथा सुनो कथा आओ बैठो कथा सुनो जिसे देख लिया हटते रहो जिसे देख लिया हट जाओ हरे कृष्णा हरि बोल उधर कहाँ जा रहे हैं बैठ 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 जाए वृंदावन बिहारी लाल की जय जय श्री राम प्रसन्न प्रसन्न हरि बोल हरि बोल बाबा भला अच्छा भल अच्छा तो शरीर भला अच्छी कते बयस है तुम नहीं कई विश्वास करते मैंने 15-20 वर्ष से घर अच्छे मनोज 15-20 वर्ष से तुम्हारे से दांतों उठे नहीं तुम्हारे से दांतों उठे नहीं सब पड़ी गला अरे उधर दान चला दो फैन करना बोले से वृंदावन बिहारी लाल की निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि वहां इधर सुन लो देखो अभी जिस स्थान पर हम लोग आए हैं ये स्थान श्री राय रामानंद का जन्म स्थान
कभी राय राम आनंद कौन थे, कभी ये कृष्ण लीला में ये राय राम आनंद जो विशाखा सखी कहते हैं ना, ललिता विशाखा हैं, इसलिए वो कीर्तन लिखते हैं ना, ललिता विशाखा दी जत सखी वृंदा आज्ञा करीब सेवा चरणारविंद। राधा हम लोग कहते हैं ना ललिता विशाखा, कहते उसमें जो विशाखा सखी, कहते विशाखा सखी कृष्ण लीला में विशाखा, लेकिन जब चैतन्य महाप्रभु का रूप में आए वही विशाखा ही ये श्री राय रामानंद रूप में ये विशाखा जन्म दिया है, हैं? और इनका अंदर में चार स्वरूप था, कितना स्वरूप था, क्या क्या है, एक विशाखा सखी है और जो ललिता के कुछ अंश है, और जो अर्जुन कृष्ण लीला में जो अर्जुन है वो अर्जुन भी इनके अंदर में, और एक सखी अर्जुना सखी, ये अर्जुना सखी भी इनके अंदर में, इसलिए इनके अंदर में ये चार चार स्वरूप एक साथ में इनके अंदर में राय रामानंद प्रभु के अंदर में ये चार स्वरूप था, इसलिए उन्होंने यहीं पर उन्होंने जन्म हुए। और ये इनका ये थे पांच भाई थे, कितना भाई थे, ये पांच भाई कौन है, जैसे युधिष्ठिर भीम अर्जुन नकुल और सहदेव, पंच पांडव है ना, वही पंच पांडव ही, उनके पिताजी का नाम था श्री भवानंद राय, और उनकी पुत्र रूप में ये पांच बच्चे इनकी पुत्र रूप में जन्म ग्रहण किए, उसमें जो राय रामानंद थे ये श्री विशाखा अर्जुन ये सब मिल करके श्री राय रामानंद हुए। और उसी समय ये व्यक्ति थे, ये थे गवर्नर उस समय में उड़ीसा की, वो गवर्नर थे उस समय, जो उड़ीसा राज्य है वो बहुत दूर तक फैला हुआ था, छोटा मोटा नहीं था, बहुत दूर तक ही राज्य उनकी फैली हुई थी, बहुत दूर तक राज्य था, इसलिए कहते श्री राय रामानंद विशाखा सखी पूरा रस में, विशाखा कौन है, इनको अनुराधा बताया, राधा रानी की जितने सब गुण है इनके अंदर में विद्यमान है, जब से कृष्ण राधा जी को साथ में कभी जैसे होली खेलते हैं, एक तरफ राधा रानी सब सखियां और दूसरे तरफ कृष्ण और सब सखा होली खेलते हैं, होली खेलते थे, लेकिन जब राधा रानी नहीं रहती थी, कहती है विशाखा सखी राधा रानी की रोल करते थे, ये विशाखा सखी कोई राधा रानी रूप में कृष्ण रख करके उनको साथ में होली खेलते थे, हैं? इसलिए विशाखा मतलब होता है विशेष पूर्व का शाखा, मतलब क्या है, जब तक इनकी अनुगत कोई नहीं करता है ना राधा कृष्ण की सेवा में इनके अधिकार नहीं, इनकी कृपा होगी तो राधा कृष्ण की सेवा उनको प्राप्त हो सकती है, इसलिए वही श्री राय रामानंद रूप में यहीं पर जन्म ग्रहण करके उन्होंने गवर्नर का काम करते थे। लेकिन उसी समय में ये पूरा रस इनके अंदर में रस ही रस है, पूरा रस ही, हर समय रस कथा कहते थे, लेकिन उस समय सार्वभौम भट्टाचार्य वो जो कल गए थे वो अद्वितीय ब्रह्मवादी बहुत बड़े विद्वान हैं, लेकिन वो भगवान का लीला को निराकार मानता है, बोले भगवान का तो रूप नहीं, गुण नहीं, लीला नहीं, ये भगवान की जितने कथा है ना, है भगवान की जितने कथा है, जो कभी जब माया ब्रह्म को पकड़ लिया वही ब्रह्मी अभी राम और कृष्ण बन करके आ गए, और ये जितने लीला कर रहे ना वो सब माई है, क्योंकि ब्रह्मी अभी कृष्ण राम होकर के आ गए, जब इनकी मुक्ति हो जाएगी क्या होगा, फिर यही जाकर के ब्रह्म में लीन हो जाएंगे, एक हो जाएंगे, इसलिए इनकी जितने सुंदर कथा है ना ये सब माई कथा है, इसमें कुछ है ही नहीं, है इन लोगों का ये फिलोसफी है, लेकिन लेकिन भक्त लोग क्या समझते हैं, बोले जन्म कर्म चमे दिव्य, भगवान की जो जन्म कर्म लीला अप्राकृत दिव्य है, उनको लीलाओं को स्मरण करते करते अगर मन को डूबो दो ना, एक दिन प्रभु का धाम को प्राप्त कर दोगे, उनकी लीला भी दिव्य अप्राकृत है, इसलिए सार्वभौम भट्टाचार्य जब राय रामानंद सुंदर सुंदर कृष्ण की कथा सुनाया करते थे वो इसको अनित्य मानते थे, ये क्या बोलता है, कृष्ण रास किया गोपियों के साथ में और उन्होंने अघासन, ये सब अनित्य है, लेकिन जब महाप्रभु की कृपा में कल कहते ना जब सबने सर्वभुज दर्शन कराया
उन्होंने दिखाया देखो मैं कौन हूँ, वही तृतीय युग में राम, द्वापर युग में कृष्ण, कलि युग में दंड तमंडल लेकर के जगत को कल्याण करने के लिए, कृष्ण भक्ति देने के लिए जगत में आया। जब उन्होंने ये चीज को दिखाया फिर तो से सार्वभौम भट्टाचार्य इतने बड़े भक्त बन गए। वो कह रहे हैं पहले मैं कौआ था, कौआ क्या करता, का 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 का, लेकिन उन्होंने मेरे को कौआ से कोयल बना दी। पहले मैं था कौआ, क्या करता था, मैं नीम फल खाता था, कड़ू चीज, लेकिन उन्होंने हमें कोयल बना करके, गरुड़ बना करके, गरुड़ बना दिया, कोयल बना करके। कोयल क्या करता है, आम काम का जो मधु होता है ना उसको पान करता है। मेरे को तो कौआ से गरुड़, कौआ से हमें कोयल बना दिया महाप्रभु ने। वो इतने बड़े भक्त बन गए, इतने बड़े बड़े। जब महाप्रभु दक्षिण यात्रा कर रहे थे, बोले देखो आप दक्षिण यात्रा कर रहे हो, वहां पर एक व्यक्ति को साथ में जरूर मिलना। बोले किसको साथ में, बोले राय रामन को साथ। अगर आपकी कोई संगी है उपजुक्त, तो कोई संगी है ना रसी, केवल एक व्यक्ति दुनिया में राय रामन। अब महाप्रभु तो इसलिए जा रहे थे, महाप्रभु इसलिए जा रहे थे, इसलिए महाप्रभु जब राय रामानंद से मिले, मिल करके जो राय रामानंद का जो डिस्कशन है अंदर में, जो कि भाषण है, अद्भुत है। इसलिए गुरुदेव कहते हैं जैसे भैया अभी कृष्ण राधा जी के भाव ममता से लेकर के राधा रानी की प्रेम का आस्वादन करने के लिए आए, लेकिन भैया तो गुरु चाहिए ना, गुरु के बगैर तो भगवान मिलते नहीं। कहते बिनो गुरु भवन निधि तरह न कोई, जो ब्रिज शंकर सम होई, ब्रह्मा शंकर जैसे बन जाओ, अगर गुरु ग्रहण न करो भगवत प्राप्ति हो ही नहीं सकते। अरे महाप्रभु अभी उनको कोई गुरु चाहिए ना, लेकिन वो तो बहुत हाई फाई चीज को आस्वादन करना चाह रहे हैं। राधा जी की भाव है राधा जी की भाव, उनके लिए तो इतना बड़ा हाई फाई गुरु चाहिए। कहते अगर कोई गुरु बनने का लायक है कौन है, श्री राय रामा विशाखा, क्योंकि अनुराधा की अनुराधा है, राधा जी के जितने गुण इनके अंदर में विद्यमान है। इसलिए उन्होंने राय रामानंद को पास में साथ में बैठ कर रसालाप करते थे। इसलिए जब उनको साथ में उनकी साक्षात्कार कहाँ पर हुई, दक्षिण देश में साक्षात्कार हुई, जिस समय महाप्रभु ने हैं उनका अंदर में जो राय रामानंद संवाद है अद्भुत है। इसलिए गुरुदेव कहते थे चैतन्य चरितामृत में विशेष करके पांच टपिक है, जैसे भागवत में रास पंचाध्याय है, पांच प्राण है, उसी तरह चैतन्य चरितामृत सर्वश्रेष्ठ ग्रंथ हो उसमें पांच टपिक है, हैं कल कौन कौन है, कहते एक राय रामानंद संवाद, दूसरा कर रूप शिक्षा, तीसरा सनातन शिक्षा, चौथा जगन्नाथ की रथ यात्रा, पंचमा है सार्वभौम भट्टाचार्य जी को साथ में महाप्रभु का जो डिस्कशन हुआ उसको अंदर में एक टपिक है राय रामानंद टपिक है, राय रामानंद संवाद। जब तक ये कथा को कोई नहीं सुनता है, नहीं पढ़ता है ना, आप नहीं समझ सकते हो महाप्रभु जगत में क्यों आए। और हमारी गौड़ीय संप्रदाय सर्वश्रेष्ठ है, गौड़ीय संप्रदाय सर्वश्रेष्ठ है। यद्यपि कृष्ण को भक्ति सब करते हैं, उनको सखा लोग भी उनको भक्ति करते हैं, उनका दास लोग भी उनको भक्ति करते हैं, उनकी बात्सल्य रस में माँ भी उनको भक्ति करती है, श्रृंगार रस में गोपियां भी उनको भक्ति करती हैं, लेकिन करने पर भी, लेकिन सर्वश्रेष्ठ भक्ति किसकी भक्ति, बोले गोपियों की भक्ति है। और उनका अंदर में जो सर्वश्रेष्ठ भक्ति है श्री राधा रानी की भक्ति। इसलिए जब राय रामानंद प्रभु ने जब धीरे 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 महाप्रभु को उन्होंने धीरे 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 उन्होंने दास्य रस बात्सल्य मधुर रस बताए, गोपियों के प्रेम की बात बताए, महाप्रभु को सुन करके इतने प्रसन्न हो गए, बोले कथा नहीं, जैसे आपका मुंह में कृष्ण भक्ति रस की मंदाकिनी की धारा बह रही है। जब उन्होंने सर्वश्रेष्ठ बताए, बोले बताओ गोपियों के प्रेम से श्रेष्ठ कौन सा प्रेम है, बोले प्रभु इसको ऊपर में कोई प्रश्न करने वाला जगत में कोई जन्म नहीं हुआ, क्यों, जीव साधन करते करते गोपी भाव तक प्राप्त कर सकते, उसको ऊपर नहीं प्राप्त कर सकते, इसलिए दुनिया में इसको ऊपर में कोई प्रश्न करने वाले है नहीं, कोई भी इसको ऊपर में प्रश्न नहीं कर सकते। मतलब महाप्रभु कोई साधारण जीव नहीं थे,
फिर उन्होंने श्री राधा रानी की भक्ति बताए। राज करते करते कैसे श्री राधा रानी मान करके छोड़ चली जाती हैं। कृष्ण सब गोपियां रहते हुए भी कृष्ण सबको छोड़ करके केवल श्री राधा रानी को लेकर चली जाते हैं। और जो गोपियां ढूंढ रहे थे कृष्ण कहाँ है कृष्ण कहाँ है, देखा कृष्ण के दो चरणों के बीच में एक छोटी सी बड़ी प्यारी एक चरण चिन्ह है। इतने में श्री सुखदेव गोस्वामी डिक्लार करते हैं, हैं? तो जितने भी रास में सबके सब थे सबके सब थी, लेकिन कृष्ण किसको लेकर गए? यही गोपी को। ये गोपी कौन थी? बोले श्रीमती राधा रानी। बोले श्रीमती राधा रानी की ग्रोथ। बोले श्रीमती राधा रानी की। बोले यही सखी सर्वश्रेष्ठ सखी थी। इतने में महाप्रभु बोले देखो तुमने बताया सही है, लेकिन कृष्णा इनको सर्वश्रेष्ठ मानते हैं, लेकिन इनको छुपा करके रास्ते लेकर गए। जैसे किसी क्लास में जब कोई बच्चे को गोल्ड मेडलिस्ट मिलता है ना, नहीं तो क्लास में फर्स्ट आता है, सब बच्चों को सामने कर देखो ये क्लास में ये बच्चा सबसे ज्यादा नंबर लाया, उसको गोल्ड मेडलिस्ट देते हैं। कहते उसी तरह यहाँ पर छुपा करके लेकर गए, लेकिन ऐसे कोई प्रमाण दो जो कि डायरेक्ट रूप में वहां पर बताया गया राधा रानी के प्रेम सर्वश्रेष्ठ। फिर उन्होंने गीत गोविंद से उन्होंने कंसारी रवि संसार वासना बद श्रृंखला राधा माधव हृदय तत्तेज ब्रज सुंदरी। जब उन्होंने ये श्लोक को बताया ना कैसे रासलीला हो रहा था, रासलीला होते होते जब राधा रानी छोड़ करके रास चली जाती हैं, सब गोपियां रहते हुए भी कृष्ण कैसे रो रहे हैं, कुंज में कैसे बैठ बैठ कर रो रहे हैं, हा राधे तुम कहाँ चली गई, पेड़ पौधा लता पता को पूछ रहे थे हे राधे तुम कहाँ हो, हे राधे तुम कहाँ हो, कृष्ण रो रहे राधा रानी के बगल। इसको सुनते ही महाप्रभु बड़े खुश हो, अरे वाह बड़ा सुंदर तुमने बात बताई। इसलिए हमारी संप्रदाय में जो राय रामानंद संवाद है ये सर्वश्रेष्ठ संवाद, इस संवाद को हमें पढ़नी और सुननी चाहिए, तब राधा जी की प्रेम की सर्वोत्तमता उसमें स्थापन। इसलिए इनकी बहुत सारी कथाएं हैं इनकी। जब हम खैर शाम को हम लोग जाएंगे राय रामानंद का जहाँ पर वो रहते थे, यहाँ पर तो ये इनका जन्म है, लेकिन वो जहाँ पर रहते थे जहाँ उनकी ऑफिस थी हैं, और वहीं से महाप्रभु से मिलने जाते थे। फिर आज शाम को हम वहीं पर जाएंगे और जाकर के वो सारी कथाओं को हम वहीं पर सुनेंगे। इसलिए हम लोग बड़े भाग्यवान हैं जहाँ ललिता सखी जन्म ग्रहण की, ललित विशाखा सखी ये जन्म स्थान है राय रामानंद का। इसलिए हम लोग यहाँ पर आए और पंच पांडव थे, कौन थे ये जो पांच भाई थे पंच पांडव थे। इसलिए हमारा चैतन्य भागवत में बताए महाप्रभु कहाँ जन्म हुए, बोले गंगा किनारा में जन्म हुए उन्होंने गंगा किनारा में उन्होंने जन्म हुए, लेकिन भक्त लोगों को उन्होंने दूर दूर में भक्त लोगों को क्यों जन्म दिया, स्वयं तो उन्होंने गंगा किनारा में जन्म ले लिया। लेकिन उन्होंने भक्तों को दूर देश में क्यों जन्म दिया, बोले कारण है पांडव वर्जित स्थान, पांडव लोगों का जो वनवास हुआ था ना, क्यों हुआ था, वो तो कृष्ण का इतने बड़े भक्त थे, तभी ये लोग तभी इनका वनवास क्यों हुआ, वनवास नहीं ठाकुर चाहते थे इनकी चरण धूलि सब जगह में पड़े, जहां पर इनकी चरण धूलि पड़ेगा वो स्थान पवित्र हो जाएगा। इसलिए पांडवों को भगवान ने क्या किया, पांडवों को उन्होंने वनवास करा के सारा दुनिया में फैला दिया, जहां जहां पर ये लोग गए जहां जहां उनकी चरण धूलि पड़ा वो स्थान पवित्र हो गया, वो स्थान पवित्र हो गया। इसलिए क्योंकि भक्त जहां पर चरण धूलि पड़ता है वो स्थान पवित्र हो जाता है। इसलिए लेकिन पंच पांडव यहीं पर जन्म हुए, कहां जन्म हुए, इसी घर में जन्म हुए पंच पांडव और उनको पिताजी पांडु को साथ में, समझो ये स्थान कितने पवित्र स्थान है, समझ रहे कि नहीं, ये स्थान कितने पवित्र स्थान, यहाँ पर आए ना बात तुम्हारी उधर हो गई बेटा पार हो गई तुम्हारी सबके सब, यहाँ पर आकर यहाँ पर श्री पांडव लोग जहाँ पर जन्म यहीं पर उन्होंने किया है, इसलिए ये स्थान अत्यंत अत्यंत पवित्र स्थान ये है। बोले श्री पंच पांडव की, बोले श्री भवानंद राय की, राय रामानंद की, निताई गौर ब्रह्मानंद। चलो देखो देखो शाम को हम लोग ठीक आप लोग 4:30 बजे आ जाना, कितने बजे 4:30 बजे हम लोग प्रभुपाद का जन्म स्थान जाएंगे और आई तोटा जाएंगे जहाँ पर गुंडीचा मंदिर वृंदावन।